ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. محترم حاضرین، آج خطبہ جمعہ کے محدود وقت میں منبر رسول پر کھڑے ہونے کے بعد میرے سامنے کئی مناسبتیں ہیں جس پر گفتگو کی جائے. یوں تو چھوٹے بڑے بہت سارے معاملات اور موضوعات ہیں، موٹے موٹے طور پر دیکھیں تو آج کے منظرنامے میں ایک بڑا صدمہ پہنچانے والا معاملہ فلسطین کا داغ نظر آتا ہے جو لہو لہان ہے. تقریباً 4 مہینہ ہونے کو ہے 7 اکتوبر کے بعد سے وہاں غاصب یہودیوں کی بربریت کا مظاہرہ پوری دنیا کی آنکھوں کے سامنے کھلے طور سے جاری ہے. اس سلسلے میں ہمارا احتجاج، ہمارا درد دکھائی دیتا ہے لیکن اس کا کوئی اثر نظر نہیں آتا. کیوں؟ اس تناظر میں، اس پورے سانحے کے تناظر میں ہمارے لیے غور و فکر کا بڑا موقع ہے. مظلومین کا کیا معاملہ ہے؟ یہ ایک میں نے صرف مسئلے کا ذکر کیا، اس پر گفتگو نہیں کر رہا ہوں. دوسری مناسبت ہم اپنے ملک میں دیکھیں، آج یوم جمہوریہ ہے. 1950 26 جنوری کو ملک کے آزاد ہونے کے بعد یہاں کا دستور ساز کمیٹی کی انتھک کوششوں کے بعد جو تیار کیا گیا اسے نافذ کیا گیا. اس دستور کو بڑا جامع کہا گیا کہ یہاں مختلف قسم کی قومیں، الگ الگ مذاہب اور برادریوں کے لوگ، زبانیں، علاقے اپنی اپنی تہذیب و ثقافت کے ساتھ جیتے ہیں، ہر ایک کو ان کے اپنے دائرے میں پوری آزادی کے ساتھ ان کے حقوق ملیں. یہ دستور کی ضمانت ہے اس کی تمہید میں بظاہر. اور اس آزادی کے حصول کے لیے جن لوگوں نے قربانی دی اس میں سر فہرست مسلمان، اور مسلمانوں میں سر فہرست اہل الحدیث ہیں جنہیں انگریزوں نے وہابی کا نام دیا. اگر آپ اس تاریخ کو پڑھیں تو بھونچک کر رہ جائیں کہ آج کس طریقے سے، دوسروں تو چھوڑیے، میرا ایسا ماننا ہے، سمجھ ہے، کہ ہم خود اپنی تاریخ کو نہیں جانتے. تحریک شہیدین، تحریک آزادی، ہندوستان میں قرآن و حدیث کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے ہمارے اسلاف نے کتنی قربانیاں دی ہیں، جانوں کو لٹایا ہے، مال لگایا ہے، وقت اور اپنی زندگیاں کھپا دی. ہم اور آپ اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے. ایک حنفی عالم مشہور، علی میاں ندوی تک، یہ کہتے ہیں کہ ہندوستان کے سلفیان اور اہل الحدیث کی تاریخ، تحریک اہل حدیث میں جو قربانیاں انہوں نے دی ہیں وہابیوں نے، اگر ہم اس پر غور سے دیکھیں تو محسوس یہ ہوتا ہے. ایک تازہ جدید دور میں، مطلب آج کے دور میں، صحابہ کرام کی قربانیوں کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. کاش کہ موقع ہوتا میں اس پر کچھ روشنی ڈالتا. میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جس طبقے نے سب سے زیادہ قربانی دی، آج وہ طبقہ اور اس مذہب کے لوگوں کو اس ملک کے اندر انصاف سے بری طرح محروم کیا جا رہا ہے. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں مختلف کاروائیاں کے قانون کے دو پیمانے. یوم جمہوریہ کے وقت جشن یہ منایا جاتا ہے کہ ہمارا دستور بنا جس نے ہر ایک کی آزادی کی ضمانت دی، حقدار کو حق ادا کرنے کا کوئی ایک دستاویز بن گیا. لیکن آج عدالتیں، ملک کی مختلف ایجنسیاں کس طریقے سے کن کے نرغے میں ہیں، حکومت ان کا کس طرح استعمال کر رہی ہے، اور عوام کو، یہاں کے شہریوں کو، حقوق اور انصاف کے نام پر کیا کچھ حاصل ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. عوام اور مسلمان پہلے روتے تھے، چیختے تھے، آج تو دوسرے لوگ بھی رو رہے ہیں. وہ جن کے پاس طاقت ہے، وہ جو سیاسی قوت رکھتے ہیں،
इख्तदार रखते हैं बाज़ रियासतों में, उनके यहाँ भी मुख्तलिफ एजेंसियों के छापे पड़ते हैं, सबको समझ में आ रहा है, दिखाई दे रहा है कि उसका मकसद क्या है, क्यों क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है। कहीं कोई मामला हुआ, अभी आपके बम्बई में कुछ झड़पें हुई, गिरफ्तारियाँ यकतरफा हो रही हैं। ये कोई ऐसी बात मैं नहीं कह रहा हूँ जो आप नहीं जानते, ये जिसका शिकवा शिकायत नहीं करते। सवाल ये है, इसके नतीजे में हमने क्या सोचा? मुसलमानों में एक बेबसी, मायूसी पैदा होती है। बाज़ मरतबा बाज़ लोग शिकवा शिकायत भी करते हैं कि इतना जुल्म हो रहा है और हमारे साथ क्या मामला हो रहा है। मस्जिद छीन ली गई, तोड़ दी गई, मुनहदिम कर दी गई, फैसला उसके हक में करवाया गया, मंदिर के तामीर हो गया, उसकी तामीर के बाद इफ्तिताह हुआ और उस पर इस तरह से पूरे मुल्क में तरद्द अमल का मुजाहरा किया गया जैसे किसी ने किसी दूसरे मुल्क की फौज पर फतेह हासिल कर ली हो, बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया हो। अकलियत को दबाकर और मुख्तलिफ हीले बहानों को इख्तियार करके एक इबादतगाह को कब्जे में किया गया और इसको सकाफती जंग में फतेह माना जाता है, अलामत माना जा रहा है। और यहाँ ये तासुर देने की कोशिश कर रखी जा रही है कि अब ये यौम जमहूरिया को जो कानून नाफिज हुआ था उसकी जगह, ये अंग्रेज़ों की यादगार है उसकी जगह ऐसा कानून बनेगा जिसको वो अपना एक नाम देते हैं ना, उसका जिक्र नहीं करना चाहता खुद बेजुमा में। और उसके तनाजुर में सिर्फ मुसलमानों को नहीं, यहाँ के कमज़ोर तबकों को निशाना बनाया जा रहा है और उनकी मुल्क की मुख्तलिफ सलाहियतों पर किस तरह कब्जा किया जा रहा है, बेचा जा रहा है, ये भी दिखाई दे रहा है। लोग बेबस हैं, गरीब गरीब तर हो रहा है, बेरोजगारी, भुखमरी और न जाने कैसे कैसे मसाइल पसरते जा रहे हैं, क्या हल हो? ये एक दूसरी मुनासबत थी जिस पर गुफ्तगू की जाए। एक तीसरी मुनासबत जिसका ताल्लुक मैं ये कहूँगा कि मुसलमानों के लिए, हम जो सोच रहे हैं कि हम बेबस हैं, हमारी दुआएँ कबूल नहीं हो रही हैं, उससे इसका ताल्लुक है, वो ये कि दीन की शक्ल सूरत को जगह जगह बिगाड़ा जा रहा है। शुभहात और शहवात के फितने जो है मुसलमानों को घेरे में लिए हुए हैं, इसके लिए मुनज़्ज़म कोशिशें हो रही है। और फिर हमने अपने आप को, अपने नौजवानों को, अपनी नई नस्ल को कुरान और हदीस के खालिस दीन से जाहिल रखकर, उनसे दूर रख के इसकी राह हमवार की है कि हमारा बच्चा किसी भी फितने का शिकार हो जाए, और हो रहे हैं। ये तीसरी एक बड़ी मुनासबत कि हम जिस हिजरी साल के महीने से गुजर रहे हैं वो रजब मुजर है, रजब का महीना, जिसके बारे में हमारे हिंदुस्तानी माहौल में हम देखते हैं कि बहुत सी चीज़ें मशहूर हैं कि इसके पहले जुमा की रात में एक नमाज पढ़ी जाती है, अजीब व गरीब नमाज जिसको सलातुर रगाइब कहते हैं, उसकी बड़ी फजीलत बयान की जाती है। मैं उसकी तफसील में नहीं जाता, इख्तिसार के साथ ये कि उलमा के इत्तेफाक, उलमाए हक का इत्तेफाक है कि यह झूठी रिवायत पर मुश्तमिल है, इसकी कोई रिवायत साबित नहीं है। इस महीने में कुछ लोग ज़ियारत नबवी के लिए, अल्लाह के रसूल के रोज़े के लिए सफ़र करते हैं, उसको रजबिया कहते हैं, उसकी कुछ रिवायतें बताते हैं, झूठी रिवायतें। इस महीने में 22 को कोंडा बनाया जाता है इमाम जाफ़र सादिक के नाम पे, हज़रत जाफ़र सादिक के शियों की इजाद करता है, जो हकीकत में हज़रत अमीर मुआविया की वफ़ात का दिन है, उसकी खुशी में कोंडे का नाम दे के जाफ़र सादिक के नाम के हवाले से ये मनाया जाता है। और क्या कुछ खास पकवान किए जाते हैं, त्यौहार मनाया जाता है, उनके नाम की नियाज की बड़ी फजीलत बयान की जाती है, एक लकड़हारे का झूठा वाकया बयान किया जाता है कि मदीना में महल था जबकि मदीना में कोई महल था ही नहीं, ये मशहूर किया गया। इसकी 27 तारीख को इसरा और मेराज के दिन के तौर पर जश्न मनाया जाता है, कुछ लोग एहतमाम करते हैं, बाज़ शहरों में खसूसी नमाज होती है इस दिन, मगरिब की नमाज के बाद ईद की नमाज की तरह, बुरहानपुर में मैंने सुना है, वल्लाहु आलम। ये बिदअत व खुराफात, इस महीने के जितनी चीज़ों का मैंने तस्किरा किया एक भी साबित नहीं है। झूठी हदीसें, मकजूब रिवायतें मशहूर की गई और उसे इस्लाम की शक्ल दी गई, और ये एक महीने की मैं बात कर रहा हूँ, हर महीने में या मुख्तलिफ इबादात में फजाइल के नाम पर, झूठी हिकायतों के नाम पर, इस्लाम के नाम पर ऐसी चीज़ें मुरव्वज कर दी गई हैं जिसका इस्लामी तालीम से, खालिस इस्लाम से कोई ताल्लुक है ही नहीं। और मैं ये कहना चाहता हूँ आज के खुतबे में कि इस बुनियाद पर अगर हम गौर करें तो हमारे जितने भी मसाइल, मैंने फ़लस्तीन का जिक्र किया, मैंने हिंदुस्तान में मुसलमानों के हुकूक की बाजियाबी और इंसाफ के हुसूल की बात की, और उस सिलसिले में बेबसी और मुसलमानों के मजलूमियत का जिक्र किया, इस तरह और भी जो दूसरे मसाइल हैं, समाजी, सकाफती, तहजीबी, दीनी, अखलाकी, सब का हल यहाँ है कि खालिस दीन इख्तियार किया जाए, और सबकी जड़ बुनियाद यह है कि उल्टे सीधे दीन पर अमल किया जाए, बिदअत और खुराफात को दीन बताया जाए। जैसे ये रजब में चंद चीज़ों को इख्तियार किया गया, शाबान आएंगी, 15 शाबान,
हाँ, रमजान में जो साबित है वहां सन्नाटा होगा, वहां भी इबादतें वो की जाती हैं। इस्लाम के नाम पे वो चीजें हम कर रहे हैं या अपने मसाइल के हल के लिए वो काम नहीं करते जो कुरान और हदीस ने बताया, और वो करते हैं जो कुरान और हदीस में है ही नहीं। जब हम गलत मेहनत कर रहे हैं तो सही नतीजे और उजरत की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीज़ों को वईद, धमकी और अजाब का बाइस बताया है, हम उन चीज़ों को इख्तियार करें रसूल की मुखालफत करके अल्लाह के अजाब को दावत दें और उम्मीद रखें कि अल्लाह रहमत बरसाएगा, अल्लाह हमारी हिफाजत करेगा, दुआओं को कबूल करेगा, कैसे मुमकिन है? अगर हम देखें, मैंने खुतबा मसूना के बाद सूरतुल फातिहा की तिलावत की, हम में से हर शख्स को याद है, बच्चे बच्चे को, नमाज उसके बगैर होती ही नहीं। मुक्तदियों के इमाम, सही बात यही है, साबित शुदा बात यही है, लोग इख्तिलाफ करें करते रहें, बगैर सूरह फातिहा के नमाज नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला ने हर मुसलमान के लिए लाजिम किया है कि रोज हर रकत में पढ़े, इसको दोहराए। क्यों? मैंने इस तनाजुर में पढ़ी कि हमारी जिंदगी का हल इस जामे तरीन कुरान की सबसे जामे सूरत, जिसे अहले इल्म ने बयान किया, अल्लामा इब्ने तैमिया कहते हैं कि असलफ कहते हैं कि कुरान का खुलासा सूरह फातिहा में है। कुरान तमाम आसमानी किताबों का खुलासा है, फैसल और मोहमिन है, और कुरान का खुलासा सूरह फातिहा में, और सूरह फातिहा का खुलासा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में है। मैं इस तनाजुर में आज इस सूरह की तफसीर और तशरीह नहीं बयान कर सकता, जितना बोला जाएगा। मैं मोटी मोटी तफसीर और किताबें लिखी है अहले इल्म ने, और कहते हैं तब भी तिश्ना है। इस तनाजुर में इसको जिक्र कर रहा हूँ कि रोज़ाना हम पढ़ते हैं इस सूरत की शक्ल में, हमारे सामने हमारे कोई भी कैसे भी हालात हों, परेशानियाँ हों, मजलूमियत हो, महरूमियाँ हों, जालिम का तसल्लुत हो, उस तनाजुर में अगर आप सूरह फातिहा पर गौर करें, उसके मान और मफहूम पर गौर करें, तो उसमें हमारे लिए तसल्ली का सामान भी है, उसमें इशारा भी है कि हम किस बुनियाद पर मारे काटे जाते हैं, और उसमें हमारे कामयाब होने और इसमें कैसे मसाइल को हल करें, परेशानियों को हल करें, उसका इशारा भी, बल्कि खुली तालीम भी मौजूद है जामे अंदाज में। सरसरी तौर से मैं इस पसे मंजर के तनाजुर में, मैं तफसीर नहीं बयान कर रहा हूँ क्योंकि बहुत लंबी बात हो जाएगी, एक अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का ही हफ्ता बयान किया जा सकता है, मैं सिर्फ मौजूदा तनाजुर में कि आप इस तरह गौर करें, अपने ईमान को ताज़ा करें, और मसाइल के हल के लिए कुरानी तालीम की रोशनी में, जिसको हम रोज़ाना पढ़ते हैं ज़बान से लेकिन समझते नहीं हैं, मानते नहीं हैं, उसको इख्तियार नहीं करते, उसको इख्तियार करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। तारीफ रब के लिए है, क्यों रब के लिए? इसलिए कि वो रब है। अल्लाह के लिए तमाम तारीफ है, अल्लाह इलाह से बना है। इस एक आयत में आप सुनते होंगे उलमा से कि एक टुकड़े में तौहीद की तीन किस्में जो बयान की जाती है ना, तीनों किस्में आ जाती हैं। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, तारीफ उसकी होगी जिसके अंदर खूबियां हों, तो अस्माए हुस्ना और सिफात औलिया के जितने माना और मतालिब हैं वो इसमें आ गए। जब कोई भी सिफत और खूबी होगी तभी तो तारीफ की जाएगी। तो तमाम तारीफ है इसलिए कि तमाम खूबियाँ बदरजे कमाल हैं, कोई खूबी कम नहीं है, और हर खूबी कमाल दर्जे की है, 1% एक बाल बराबर भी कमी नहीं है। इल्म है तो उसके इल्म से बाल बराबर चीज कायनात की, माजी हाल मुस्तकबिल की, छुपी और छुपी खुली हुई चीजों में से एक बाल बराबर चीज भी उसकी खाली हो जाए तो उतनी जहालत आ जाएगी, लेकिन अल्लाह जहालत से परे है, उसका इल्म कामिल है। तो तमाम तारीफ उसके लिए है, अल्लाह के लिए, इलाह है वो, इसलिए इबादत के लायक वही है, अल्लाह इलाह से बना है। जुल उलूहिया हज़रत इब्न अब्बास ने उसकी तशरीह की। तो तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है, कौन अल्लाह? जो रब्बुल आलमीन है। अब रब्बुल आलमीन यानी कायनात और जहान का पालनहार, परवरदिगार, खालिक व मालिक, इसका निज़ाम चलाने वाला, तदबीर करने वाला, कायनात में कोई भी हरकत हो रही है, कोई भी वाक़िया रूनुमा हो रहा है, वो रब की रुबूबियत के नतीजे में हो रही है। अगर आपके हमारे घर में मैयत हुई, अगर फलस्तीन पे उफ्ताद पड़ रही है, हाँ, मस्जिद टूट गई, मंदिर बन गया, इफ्तिताह हो गया, अल्लाह की मशीयत के बगैर मुमकिन ही नहीं है। हमारे बच्चे गिरफ्तार हो रहे हैं, अल्लाह की मशीयत के बगैर मुमकिन ही नहीं है। अब हमारे बच्चे गिरफ्तार हो रहे हैं, रब की रुबूबियत का हिस्सा है, और हम सुबह शाम पढ़ते हैं रज़ी तो बिल्लाह रब्बा, अल्लाह के रब होने पर हम राज़ी हैं, तो रब ने रब की हैसियत से जो फैसला किया हमको कबूल है। क्यों? इसलिए
कि उसकी कोई फैसला इल्म और हिकमत से खाली नहीं होता। जब हम ये कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो वहीं ये इशारा भी है उसकी अपनी तफसीर और मानी के साथ साथ। ये एक माना कि रब्बुल आलमीन जब सब कुछ कर रहा है उसके बावजूद वो जो कर रहा है वो अच्छा है, इसलिए कि तमाम तारीफ के लायक वही है। अगर आप ये कहें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन नौजुबिल्ला जुल्म कर रहा है तो तारीफ के लायक ही नहीं रहेगा। और हम कह रहे हैं तारीफ के लायक है, इसका मतलब वो जुल्म नहीं करता। जिसके साथ जो हो रहा है, जहां जो वाकयात हो रहे हैं, वहां कुछ ना कुछ हिकमतें हैं, वजूहात हैं। रब की रुबूबियत में कोई भी हरकत हो रही है हिकमत से खाली नहीं है। अब जो नशेब फराज हम देखते हैं, दुख और सदमे की बातें देखते हैं, जुल्म और ज्यादती देखते हैं, इसमें अल्लाह की बहुत सी हिकमतें हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाना चाहता है, आजमाइश है। मजलूम को मजलूम की हैसियत से, जालिम को जालिम की हैसियत से आजमा रहा है। हमारे घर में अगर कोई मामला होता है ना, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, वो आजमाइश है। कि मैं हवाई बात नहीं कर रहा हूं, कुरान हदीस की दलीलें हैं, असलाफ के अकवाल पढ़ लीजिए। या तो वो हिकमत आजमाइश है, या हमारे आमाल का ताजियाना है, नतीजा है मुख्तसर सा। दुनिया में भी मुकाफात अमल के कुछ नतज असरात नजर आते हैं। हाँ, एक तो आखिरत में जो आएगा आएगा, दुनिया में भी जैसी करनी वैसी भरनी, तो ये भी है। और एक ये भी होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर हमको खुशहाली ही खुशहाली देना तो हम गाफिल हो जाएं, दीन से मस्जिद से कट जाएंगे। ये झिझोड़ता भी है अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ ताजियानों के जरिए। अवला यरौना अन्नहुम युफ्तनूना फी कुल्ली आमिन मरतन अव मरतैन थुम्मा ला यतूबूना वला हुम यज़क्करून। सूरह तौबा की मशहूर आयत आप बहुत सुन चुके हैं। क्या ये देखते नहीं कि हर साल में एक या दो मरतबा फितने में पड़ते हैं, मुख्तलिफ किस्म के मसाइल पैदा होते हैं, शदीद किस्म के संगीन वाकयात रुनुमा होते हैं, फितने में पड़ते हैं, तुम ला यतूबून फिर भी तौबा नहीं करते, वला हुम यज़क्करून नसीहत नहीं हासिल करते। तो इन मसाइल और मुसीबतों और फितनों का नतीजा एक ये होना चाहिए कि बंदा तौबा करे, बंदा नसीहत पकड़े। ये अल्लाह की एक हिकमत है। ऐसी और भी बहुत सारी हिकमतें हैं कि हमें झिझोड़ के जगाते हैं ये वाकयात और ये हादसात, अपनी हैसियत और औकात को याद दिलाते हैं। हाँ, और रब की रुबूबियत जो है वो पाल रही है हमें। इसके बावजूद एक बात याद रखिए कि जो भी नशे व फराज आ रहे हैं उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्रहमान रहीम है। अगला जुमला जो है अर्रहमान रहीम, नहायत मेहरबान और लोगों पर रहम करने वाला, मेहरबानी करने वाला। रहमान और रहीम दो दो नाम लाया गया। हाँ, इख्तिसार के साथ एक फ़र्क बताऊँ। बाज़ उलमा ने कहा कि अर्रहमान अल्लाह की रहमत ज़ाती का तस्किरा है, वो मलआन रहमा गज़बान गुस्से से भरा, तो रहमान रहमत से भरा। ये वज़न ज़्यादती का माना बताता है। हाँ, और रहीम जो बंदों के साथ रहमत का बर्ताव करता है, ये मुतअद्दी है। तो अल्लाह बज़ाते खुद सरापा रहमत है, रहमत की सिफत से लबरेज है। और दूसरा अर्रहीम है जो बंदों के साथ रहमत करता है, मखलूक के साथ रहमत करता है। अल्लाह की रहमत देखिए कहाँ कहाँ है। हाँ, उसकी रहमत है, उसकी रहमत है कि मस्जिद तोड़ने वालों को भी मोहलत मिल रही है। उसकी रहमत है कि फिरौन ने अना रब को मुलाला कहा फिर भी उसको मौका मिला, फिरौनों और नमरूदों को छूट देता है रब्बुल आलमीन। मूसा अलैहिस्सलाम से कहता है कि जाओ उसको दावत दो, हो सकता है वो खशियत इख्तियार करे, हिदायत हासिल कर ले। वे फिरौन के लिए भी तौबा का दरवाज़ा खुला था आम हालात में। ये उसकी रहमत है, उसकी रहमत है कि हम गुनाह करते हैं चोरी छुपे और न जाने कैसे कैसे बिदअत खुराफात करते हैं, फौरन अजाब नहीं आता, मोहलत मिलती है, मौका मिलता है, और तौबा करे तौबा कबूल होती है, फिर गुनाह करता है बंदा, फिर अल्लाह मोहलत देता है। रहमत के सिर्फ बयान करें कि अल्लाह की कितनी जबरदस्त रहमत है कि हर एक को छाई हुई है, काफिरों को भी मुशरिकों को भी। ये गुनाह कर रहे हैं जुल्म कर रहे हैं फिर भी मौका मिल रहा है, अल्लाह तबारक तआला उनको चांस दे रहा है, मौका दे रहा है। ये उसकी रहमत है, और उसकी रहमत उसके गजब पर गालिब है। यही वजह है कि फिरौनों को भी मौका मिल रहा है। हाँ, अल्लाह के घरों को तोड़ने वाले, हाँ, अल्लाह के बंदों पर बम बरसाने वाले उछल कूद मचा रहे हैं और अपने आप को दुनिया का मालिक समझ रहे हैं। ये उसके रहमान और रहीम की वजह से है कि वो रुबूबियत के साथ कायनात के निज़ाम को चला रहा है, और उसकी रहमत का गलबा है। लेकिन उसकी रहमत से धोखा मत खाएं, सिर्फ रहम ही रहम नहीं है। अगर से रहमत का गलबा है, अल्लाह की शान है, लेकिन आगे कहा मालिक यौमिद्दीन, वो कयामत के दिन का, दीन यानी जजा बदला, बदले के दिन का मालिक है। मालिक आज का भी है, लेकिन आज उसकी रहमत गालिब है, तो काफिरों को
मुखालिफों को, नाफरमानों को भी, सरकशों को भी छूट दे रहा है, मौका दे रहा है। तौबा कर लो, मौका है तो सुधर जाओ, चांस दे रहा है हमको आपको, यहाँ तक के मुखालिफिन को, काफिरों को, फिरौनों को, नमरूदों को भी, अबू जहलों को भी मौका दे रही है उसकी रहमत। और अगर इस रहमत से फ़ायदा उठाकर कोई अल्लाह की तरफ रुजू ना करे तो मालिक यौमिद्दीन है। दुनिया में हो सकता है कोई अजाब से बच जाए, ये तसल्ली का सामान है मुसलमानों के लिए। जो लोग मायूसी का शिकार होते हैं कि अरे मुसलमानों को कत्लेआम कर रहे हैं, बम बरसा रहे हैं, गरीबों के साथ जुल्म ज्यादती कर रहे हैं, इंसाफ का गला घोंट रहे हैं, इज्जतों को तार तार कर रहे हैं, ना बच्चियां, ना इज्जत महफूज है, ना माल महफूज है, मामूली मामूली बात पर घरों पे बुलडोजर चल रहे हैं और हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। ये जो मैं कह रहा हूं, हाँ, ये बात लोग सोशल मीडिया पे लिखे हैं, इस किस्म की बातें शिको शिकायत की। मुझसे किसी ने पूछा, मैंने कहा उनसे सवाल करें कि एक बात बताइए कि कुरान हदीस पढ़िए और ये सवाल कीजिए अपने आप से, मुआशरे से, कि हमारे समाज और मुआशरे में अल्लाह को के अजाब को दावत देने वाली चीज़ें ज़्यादा हो रही हैं या अल्लाह की रहमत को। अल्लाह ने कहा सूदी लेन देन करोगे तो अल्लाह और रसूल से जंग का ऐलान कर दो, हमारे समाज में है नहीं, ये जंग का ऐलान कर नहीं रहे हैं हम और आप। अल्लाह से जंग का ऐलान करके सोचते हैं कि अल्लाह हम पर जुल्म करने वालों को नाबूद कर देगा, हमारी मदद करेगा। वालिदैन को उफ ना कहो, बोलते हैं हमको तो सबको पता है, कहते हैं हाँ मालूम है हमको कि वालिदैन को उफ नहीं करना चाहिए, लेकिन मेरे अब्बा ज़रा अलग हैं, इनके अब्बा कुरान हदीस के दायरे से बाहर हैं, उनके लिए कुछ अलग कुरान और हदीस आना उसूल आना चाहिए जो इनको पता है, अल्लाह और रसूल को पता नहीं थी। नऊज़ बिल्ला, क्या कहना चाहते हैं? नमाज फर्ज है, उसको छोड़ने पर क्या कुछ असरात मुरतब होते हैं, उसके इख्तियार करने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत, उसकी मदद, अल्लाह का जिम्मा होता है, पांच वक्त की नमाज पढ़ने वाला अल्लाह की जिम्मेदारी में होता है, हदीसें हैं। कितने मुसलमान इसकी पाबंदी करते हैं, मर्द और ख्वातीन? बेहयाई, जिना, बदकारी, झूठ बोलना, गीबत, चुगली, चोरी करना, दूसरों के हुकूक मारना, भाई बहन के हक को हड़प लेना, पड़ोसी के साथ जुल्म करना, ये कौन सी, इसमें से जितनी चीज़ों का मैंने जिक्र किया, कोई एक मुसलमान मर्द हो या खातून बताइए कि उसको पता नहीं है कि ये गुनाह है और ऐसा करने से अल्लाह नाराज होता है? लेकिन ये हमारे समाज में जितनी चीज़ों को जिक्र किया, कोई ऐसी चीज़ है जो नहीं हो रही? और सबसे बढ़कर शिर्क और बिदात आम है, जो अल्लाह के गजब को भड़काने वाली चीजें हैं, वो हमें इख्तियार किए हुए हैं, जिस पर अल्लाह ने वईद की कि अगर शिर्क करोगे तो अल्लाह बेसहारा छोड़ देगा, तुम्हारी मदद नहीं करेगा। वला तजअल मअल्लाहि इलाहन आखरा फतक़ूला मज़मूमन मख़ज़ूला, शिर्क करोगे तो मज़मूम, काबिल मज़म्मत, मख़ज़ूल, बेसहारा, बेयारो मददगार बन जाओगे। मुसलमान आज बेयारो मददगार है, शिर्क की नहुसत, बिदात की नहुसत, सुन्नतों की मुखालफत की नहुसत। अब आप मेहनत करें, कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, मेमोरेंडम दे रहे हैं कलेक्टर के पास, इनके पास, उनके पास, मुसलमानों के पास सियासी ताकत आ जाए, सरकारी नौकरियां मिल जाए, फला मिल जाए, ढेमा मिल जाए, बहुत से मुल्कों में है, फिर भी दुनियावी सतह पर आलमी मंजरनामे में बेबस हैं मुसलमान। ये सारी कुवतें मिल जाए, अगर ईमानी का कुवत, दीनी कुवत, अखलाकी कुवत, रूहानी कुवत नहीं है तो सारी कुवतें बेकार है, और अगर ये कुवत मिल जाए तो वो कमजोर भी रहेगी तो अल्लाह रब्बुल आलमीन निपट लेगा। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे, कोई सहारा नहीं था दुनियावी, ये दुआ की अल्लाह ने बचाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, कितने पावर थी, कितने वसाइल थे, अल्लाह ने लाज रखी, रुसवा नहीं किया, आग को ठंडी और सलामती वाली बना दिया। हम हर साल पढ़ते हैं लेकिन बस वाक्य और कहानी के तौर पर, हमारी जिंदगियों से इन वाकयात का ताल्लुक है? इस सूरत का जो हम रोजाना हर नमाज में पढ़ते हैं, हम इसको दूसरी दुनिया की चीज समझते हैं और अपनी अमली या प्रैक्टिकल लाइफ को समझते हैं कि इसका ताल्लुक हमारे दीन के मामलात से नहीं है, मौलवियों को क्या समझता है? याद रखिए कि मसाइल को सबसे ज्यादा बेहतर अंदाज में वही जानेगा जो कुरान हदीस को सही जानेगा। हमारे यहाँ तहरीकी हजरात यहूद व नसारा का प्रोपेगंडा उड़ाते हैं कि मौलवियों को तो दुनिया से ताल्लुक ही नहीं है, वो फेकुल वाके नहीं जानते, इन्हें हालात और वाकयात की फेक उनको नहीं। जितना कुरान हदीस को जानने वाला हालात का सही तज्जिया करेगा, कोई नहीं करेगा। मिंबर रसूल से जिम्मेदारी से दलाइल की बुनियाद पे कह रहा हूँ, मौका नहीं है कि मैं उसका सबूत दूँ, तफसील में जाऊँ। तो अर मालिक यौमिद्दीन, कयामत के दिन का मालिक, और दुनिया में भी वो जजा और पकड़ करता है, आमाल के नताइज देता है। हम ये जानते हैं कि जिस तरह मादी तौर पर 100 साल पहले, 1000 साल पहले अगर एक आदमी जहर खाता था तो आज ऐसा नहीं होता कि कोई जहर खाए और उसकी सेहत अच्छी हो जाए।
अगर 1000 साल पहले जहर खाने से आदमी मरता था तो आज भी मरेगा। 1000 साल पहले शहद की जो तासीर थी आज भी वही है। अगर 2000 साल पहले गेहूं बोने से चावल नहीं उगता था, बबूल के दरख्त में आम नहीं लगता था, तो आज कैसे लग सकता है? सवाल ही नहीं है, कानून बदलता नहीं। ऐसे ही कौम नूह, कौम आद, कौम समूद जिन गुनाहों की पादाश में हलाक की गई, अगर हम और आप इख्तियार करेंगे शिर्क बिदत खुराफात नात तौल में कभी हुकूक का मारना, मामलात में मुखालफत दीन करना, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब आएगा, ये नतीजा बदल नहीं सकता। जैसे जहर खाने से मरता है आदमी पहले भी आज भी, ऐसे गुनाह करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत आपको नहीं मिलेगी इल्ला ये कि हम तौबा करें सच्चे दिल से। तो ये तो दुनिया का मामला है। अल्लाह ने बताया कि कौमों को दुनिया में भी सजा से दो चार किया हुज्जत पूरी होने के बाद, और आखिरत में उसका मंजर। एक हदीस पेश करके आगे बढ़ूं, नतीजा बाकी है। कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान की आयत में भी है, वल अर्ज़ जमीअन कब्ज़तुहु यौमल क़ियामा, पूरी जमीन क़यामत के दिन अल्लाह की मुट्ठी में होगी, वस समावातु मतवियातुन बियमीनी, और सारे आसमान अल्लाह के दाहिने हाथ में लिपटे होंगे। ये कुरान की आयत में वमा कदरुल्लाह हक कदर के बाद अल्लाह के रसूल ने, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, अलग अलग अल्फाज के साथ थोड़े थोड़े फर्क के साथ कई हदीसें हैं, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ताला जमीन को मुट्ठी में लेगा, सातों आसमान को अपने दाहिने हाथ में लपेट लेगा। छोटी अल्लाह की अजमत किबरियाई क्या क्या होगा? सूरज और चांद कितना बड़ा, सूरज से सूरज हमारी दुनिया से लाखों गुना बड़ा, सूरज से कई करोड़ गुना, कई कई सितारे हैं इंटार्स बेटल के 6 करोड़ गुना बड़ा, 6 करोड़ सूरज एक सितारे में आ जाएंगे। ऐसे सितारे कितने हैं हमारी इस फ़ज़ा में नहीं मालूम, फलक में इन सबसे बड़ा आसमान। सातों आसमान को कुर्सी में रखें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि गोया ऐसे है जैसे एक ढाल के अंदर 7 अंगूठियाँ डाली जाए, और कुर्सी को अर्श में रखा जाए तो ऐसे है जैसे एक मैदान में 1 अंगूठी डाली जाए। कितना बड़ा है आसमान, उसको अल्लाह ताला कयामत के दिन अपने दाहिने हाथ में लपेटेगा और कहेगा अनल मलिक, मैं हूँ बादशाह। ऐना मुलुकुल अर्ध, ज़मीन के बादशाह कहाँ है? छोटी सी इक्तदार और वक्ती हुकूमत मिलती है तो लोग इतराते हैं, जुल्म करते हैं। मैंने पिछले हफ्ते खुतबा दिया कि ये जो जुल्म कर रहे हैं और समझ रहे हैं अपनी ताकत और कुव्वत के बलबूते, ये अल्लाह की ज़मीन अल्लाह की इबादत गाहों को हथियाने वाले ये समझ रहे हैं। सीरू फिल अर्ज़ फंज़ुरू कैफ़ काना आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन, ज़मीन में चल फिर के देखो झुठलाने वालों का अंजाम कैसा हुआ, आप बच जाएं। अभी मैंने कहा ना जहर खाने का अंजाम पहले जैसा होता था आज भी होगा, ये यकीन रखिए मुसलमानों। जालिम का अंजाम अच्छा नहीं हो सकता इल्ला ये कि वो जुल्म से तौबा कर ले, हमें ये यकीन होना चाहिए। और ये तसल्ली का सबसे बड़ा सामान है, रब की रुबूबियत अंधा कानून नहीं चलाती कि कोई कुछ भी कर ले वे बच जाएगा, नहीं, वो मालिक यौमिद्दीन है, यहाँ नहीं तो वहाँ हिसाब होकर रहेगा, यहाँ मामला ख़त्म नहीं है। इसलिए मुसलमानों को अगर कहीं शिकस्त होती है, कहीं दबना पड़ता है, तो कोई घबराने की बात नहीं है। ग़ज़वा उहुद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम को तकलीफ पहुंची, 70 सहाबा शहीद हुए। पिछले जुमा को मैंने उसी तनाजुर में जिक्र किया, 4 हिजरी में एक ही माह सफर में 2 वाक़या, ग़ज़वा ज़ातुर रजी और बीर महूना का वाक़या पढ़िए, कलेजा दिल को आता है, आँख से आंसू बहने लगते हैं। धोखे से सहाबा कराम को शहीद किया गया, तो क्या ये मान लिया जाए कि ये सहाबा नाकाम हो गए, दिल टूट जाए, मायूस हो जाए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महीना भर कुनूते नाजिला पढ़ी, जिससे ये भी पता चलता है कि अल्लाह के रसूल अल्लाह नहीं थे। तभी तो पहले से मालूम नहीं था कि ये लोग धोखा देने वाले हैं, आलिमुल गैब नहीं थे, भेज दिया। और जब उन्होंने जुल्म किया तो अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं कि इनको पकड़ ले अल्लाह रब्बुल आलमीन, नाम लिया तो अल्लाह ने कुरान नाजिल कर दिया। ग़ज़वा उहुद में बद्दुआ दी कि कौम कैसे फला पा सकती है जिन्होंने अपने नबी को जख्मी कर दिया, कुरान आया लैसा लका मिनल अम्र शय, आपका मामले में कोई अख्तियार नहीं है। तौहीद की इससे बड़ी दलील क्या हो सकती है? सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबीर से अल्लाह कह रहा है कि आपका हक नहीं है, अल्लाह का जो हक है आपको जो हुक्म दिया गया वो करें। फिर जिनके बारे में दो बद्दुआ की थी वो बाद में मुसलमान हुए, इसका मतलब अल्लाह के रसूल सल्लम को यह पता नहीं था कि बाद में ये मुसलमान होने वाले। बात ज़िमनन आ गई कि मुसलमान जैसे काफिर लोग, मैं ये कहना चाहता हूँ कि कुफार और जालिमीन जो जुल्म कर रहे हैं वो गासिब यहूद हों या किसी भी इलाके के कोई भी जालिम हों, वो जुल्म करके अगर हुकूमत पर हैं, बज़ाहिर उनको लगता है कि वो कामयाब हैं, तो धोखे में ना पड़े। और मजलूम मजलूम होकर अगर परेशान हैं, सदमे में हैं, तो घबराए नहीं, आपका भी इम्तिहान है, उनका भी इम्तिहान है।
बस इम्तिहान में हमको दीन पर रहना ज़रूरी है, ईमान पर रहना ज़रूरी है, तकवा तौहीद इत्तिबाए सुन्नत इस पर रहना ज़रूरी है। बिदत व खुराफात नहीं। आज हमारे मसाइल के हल के लिए भी लोग बताते हैं कि ये विर्द करो, ये फ़लाँ बिदती अमल करो, बड़े बड़े उलमा। अभी मैंने देखा ये सज्जादा नशीन और पता नहीं क्या क्या हैं विर्द बता रहे हैं कि इस दुआ का इस तरीके से एहतमाम किया जाए। बिदती बिदत से आप हल करेंगे मसला? हर जुमा को अल्लाह के रसूल कहते थे हर बिदत गुमराही, हर गुमराही जहन्नम में। यही सबसे बड़ी मुसीबत है हमारी। मैं ऐसा कहना चाहता था आज के खुतबे में सूरह फातिहा के तनाजुर में कि अल्लाह ताला ने जो हल दिया है ना वो तौहीद है, इत्तिबाए सुन्नत है, सही अकीदा और सही मनहज, वो सूरह फातिहा में बहुत खुले तौर से बयान किया गया। हाँ, सूरह फातिहा में जो आगे मैं बयान करने जा रहा हूँ, अकीदा और मनहज की दुरुस्तगी, इसको छोड़ के लोग सारा मामला इख्तियार करते हैं। और जब हम इसकी बात करते हैं तो लोग कहते हैं इख्तिलाफी बात कर रहे हैं। ये इख्तिलाफी बात नहीं है, सिराते मुस्तकीम है। और जब हम सिराते मुस्तकीम बताएंगे तो जितने इधर उधर के रास्ते उनका रद्द होगा। अंबियाए कराम ने सिर्फ तौहीद नहीं बयान की, शिर्क का रद्द भी किया। शिर्क के रद्द के बगैर, माबूदाने बातिला का इनकार किए बगैर अल्लाह रब्बुल आलमीन की उलूहियत का इकरार मुकम्मल नहीं हो सकता। एक तहलिया है, एक तखलिया है, आरास्तगी और सफाई। आगे मालिक यौमिद्दीन के बाद अल्लाह ने कहा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आपने ये सब मान लिया, काश के मौका होता मैं घुमाता। इय्याका नअबुदु व इय्याका, तेरी ही हम इबादत करते हैं। तो रब्बुल आलमीन है, सारी तारीफ के लायक है, रहमान रहीम है, मालिक यौमिद्दीन है, दुनिया चला रहा है रब्बुल आलमीन, अर रहमान रहीम रहमत का गलबा है, इसका नतीजा देने वाला है यौमुद्दीन को। तो अब जब ऐसा होने वाला है, हमारा इम्तिहान है, तो ऐ परवरदिगार हम तेरी ही इबादत करते हैं, जिस मकसद के तहत तूने पैदा किया वमा खलकुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियबुदून, उस मकसद को हम पूरा करने वाले हैं और तुझी से मदद तलब करने वाले हैं। इय्याका नअबुदु ला इलाहा इल्लल्लाह का माना है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। बंदा कह रहा है हम तेरी ही इबादत करते हैं। हाँ, और वह इय्याका नस्तईन ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का माना है कि ताकत और कुव्वत सिर्फ अल्लाह की है। अब फलस्तीन के मसले को हल करना है तो अल्लाह से मांगो। हिंदुस्तान की मजलूमियत में सहारा ढूंढना है, अल्लाह से लो। बेरोजगारी हो, घर में फाका हो, सास बहू का झगड़ा हो, हाँ, छोटे से छोटा मसला हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जूते का तस्मा भी अल्लाह से मांगते थे। अल्लाह ताला ने कहा ना हदीस कुदसी में, वक्त नहीं है, कह मेरे बंदो तुम में का हर शख्स भूखा है सिवाय उसके जिसको मैं खाना खिलाऊँ, लिहाजा मुझसे खाना मांगो, मैं खाना खिलाऊँगा। तुम में का हर शख्स नंगा है सिवाय उसके, आए मेरे बंदो तुम में का हर शख्स नंगा सिवाय उसके जो जिसको मैं कपड़ा पहनाऊँ, मुझसे कपड़ा मांगो, मैं तुम्हें कपड़ा पहनाऊंगा। अरे मेरे बंदो तुम में का हर शख्स गुनहगार है, तुम में का हर शख्स गुमराह है सिवाय उसके जिसको मैं हिदायत दूँ, मुझसे हिदायत मांगो। अरे मेरे बंदो तुम में का हर शख्स गुनहगार है सिवाय उसके जिसको मैं माफ़ी दूँ, बख्शिश करूँ, लिहाजा मुझसे माफ़ी मांगो, मैं माफ़ करूँगा। खाना कपड़ा जिस्म की ज़रूरत, हिदायत और बख्शिश रूह की और कामयाबी की ज़रूरत। अल्लाह ने दो चीज़ों की मिसालें दी, दो चीज़ों को बयान किया कि ये दोनों चीज़ें रूहानी और जिस्मानी सारी ज़रूरियात को देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की, अल्लाह से ही मांगो। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कह रहे हो तो उसी से मांगो। अब यहाँ मैं कहना चाहता था लेकिन मौका नहीं है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सारे मुसलमान नमाज की हरकत में पढ़ते हैं लेकिन मानते नहीं हैं। कोई कह रहा है, लिख भी रहा है, कह भी रहा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वसीला लगा के दुआ मांगेंगे, मतलब सिर्फ अल्लाह से नहीं मांग रहे हैं, बुज़ुर्गों का वसीला लगाएंगे। कोई कब्रों पे जाके मांग रहा है, कोई बुज़ुर्गाने दीन को पुकार रहा है, या शेखुल अब्दुल, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी, या फलां, या फलां, कोई ऐसे तरीके इख्तियार कर रहा है जो अल्लाह ने बताया ही नहीं है मांगने का। हाँ, बिदती दुआएँ कर रहे हैं, मेड इन इंडिया बिदती तरीके इख्तियार कर रहे हैं इबादत फजाइल के नाम पर। हाँ, बुजुर्गान दीन वो ऐसे थे, वो वैसे थे, हवा में उड़ते थे, पानी में तैरते थे, बल्कि पानी में उड़ते थे, हवा में तैरते थे, और एक वजू से जिंदगी भर नमाज पढ़ते थे। ये सब बताने के बाद क्या कहना चाहते हैं कि कुरान हदीस को छोड़ के इनके बाद मानी जाए? और ये हिंदुस्तान में ये दुकानें चल रही हैं, चला रहे हैं, हम बोले तो ना बूढ़े बूढ़े हो जाते हैं, लिख लें मुसलमान के इसी बुनियाद पर मुसलमान जो है मारे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, इनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही है। सबसे बड़ी वजह यही है कि आप इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहते हैं लेकिन झूठ बोलते हैं, सिर्फ अल्लाह की इबादत नहीं कर रहे हैं, हलाल हराम का हक बुजुर्गों को, इमामों को, और फला को दे रखा है। एक सूफी है बोलता है पीर साहब जो कह रहे हैं उसी की मानना पड़ेगी,
قال اللہ قال رسول قرآن حدیث کو خرج کر دماغ سے نکال دو, جو پیر صاحب کہہ رہے ہیں, جو ہمارا سلسلہ کہہ رہا ہے, جو عبادت یہ بتا رہے ہیں وہ کرو, اس کی فضیلت ہے, قرآن حدیث چھوڑ دو. اس سے بڑھ کر عذاب کو دعوت دینے والی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, تزکیہ نفس کا دعویٰ کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی تعلیم کی مخالفت کرتے ہیں. اللہ نے کس لیے قرآن اتارا؟ ہدایت کے لیے. رسول کو بھیجا, تعلیم دی, ان کی حفاظت کا ذمہ لیا, قیامت تک کے لیے قرآن اور قرآن کے علوم کو, حدیث اور حدیث کے علوم کو محفوظ بنا دیا. کس لیے؟ کہ مذاق ہے صوفی کھڑا ہو کے بولتا ہے کہ قرآن حدیث کو چھوڑو میری بھرو, اور ہم مان رہے ہیں, ہمارے یہاں لوگ مان رہے ہیں, ہندوؤں کا عقیدہ, فلسفیوں کا, یونانیوں کا عقیدہ وحدت الوجود, مسلمان مان رہے ہیں جو دنیا کا سب سے بڑا شرک ہے, ہر چیز میں اللہ ہے, یہ ہمارے یہاں وحدت الوجود کے نام پہ مانا. پھر کیسے آپ کہہ سکتے ہو یہ کا نعبد و یہ کا نستعین؟ جھوٹ بول رہے ہیں آپ, اور جب تک جھوٹ بولتے رہیں گے آپ پریشان رہیں گے. آزمائش ہوتی ہے, ہم کو بم برس رہا ہے ہمارے اوپر, تو یہ آزمائش بھی ہو سکتی ہے, عذاب بھی ہو سکتا ہے. جب ہم شرک اور کفر کر رہے ہیں تو عذاب ہوگا, مسلمان ہوتے ہوئے ہوگا تو امتحان ہوگا. انبیاء کو بھی امتحان سے گزرنا پڑا. ایاک نعبد و ایاک نستعین, میں نے ابھی جملہ کہا تھا شروع میں کہ علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں اور سلف کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ قرآن کا خلاصہ اور ایاک نعبد و ایاک نستعین سورہ فاتحہ کا خلاصہ. اس اعتبار سے آپ اس کے معنی مفہوم پر غور کیجئے, اس کی تفصیل پر میں نے کئی مرتبہ کئی مقامات پر بیان کیا ہے, فی الحال موقع نہیں ہے, آگے بڑھتے ہیں. یہ عبادت تیری ہی کرتے ہیں, مدد تجھ سے ہی مانگتے ہیں, یہاں عقیدہ درست کرنا ضروری ہے. سورہ فاتحہ ہماری زندگی کے ہر مسئلے کو حل کرنے کا یہ نسخہ پیش کر رہا ہے. ہاں, یہ ہر نماز میں ہم پڑھتے ہیں نا, یہ ہر نماز میں پڑھنے کے مطلب ہر وقت ہماری ضرورت ہے. آگے پھر دعا سکھائی کہ تو رب ہے, تو رحمان رحیم ہے, تو مالک یوم الدین ہے, لہٰذا ہم تیری عبادت کرتے ہیں, تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں, کسی اور سے کسی لو نہیں لگاتے, کسی اور کے سامنے جھکتے نہیں, کسی اور سے امید نہیں رکھتے, کسی اور سے خوف نہیں کھاتے ہو عبادت والا. اب پروردگار جب ہم نے یہ عہد و پیمان کر لیا تو بتا تیری عبادت کیسے کریں, کون سا راستہ اختیار کریں, تیری پسند اور ناپسند کیا ہے کیسے معلوم کریں. تو اللہ نے دعا سکھائی, اہدنا الصراط المستقیم. ہاں, علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ بندے کے لیے سب سے اہم, سب سے نفع بخش, سب سے ضروری دعا یہی ہے, اہدنا الصراط المستقیم. کتنی شدید ضرورت ہے. اگر آپ کو دنیا پوری مل جائے, صراط مستقیم سے محروم ہے, تو آپ سے زیادہ بدقسمت کوئی نہیں, کوئی بادشاہ ہو, وزیر اعظم ہو, صدر جمہوریہ ہو, دنیا کی ہر چیز مل جائے, ہدایت نہ ملے تو وہ غریب ہے, اس سے غریب کوئی نہیں, اور ہدایت مل گئی تو آپ فاقہ بھی کر رہے ہیں, تو آپ سے مالدار اور خوش قسمت کوئی نہیں ہے. یہ دھیان رکھیے نوجوانوں, اس کی قدر کیجئے. ہاں, مرتد مت ہوئیے, دنیا کے چمک دمک کے پیچھے پڑ کے اس ہدایت کو گنوائیے نہیں. آج تعلیم سے, میڈیا سے, فلموں سے, ٹی وی چینل سے, اقتصادیات سے, سماجی اصولوں اور ضابطوں سے, نئے نئے تنظیموں سے, آپ کو آپ کے صراط مستقیم سے ہٹانے کے لیے شیاطین الانس والجن ہر طرح سے حملہ کر رہے ہیں. لہذا دعا بھی کیجئے, کوشش بھی کیجئے, اہدنا الصراط المستقیم, کہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے, صراط مستقیم پر چلا. ہدایت کا معنی توفیق بھی ہے, چلانا بھی ہے, قائم رکھنا بھی ہے, تفصیل کا موقع نہیں ہے. اب صراط مستقیم پر چلا, علامہ عبد الرحمٰن بن ناصر السعدی کی تفسیر انتہائی شارٹ میں وہ کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم یہاں صلہ نہیں ہے, تو دونوں معنی اس میں آئے گا, اہدنا الی الصراط المستقیم, اہدنا فی الصراط المستقیم, دونوں معنی اس میں شامل ہے. جب ہم الی سے اس کا ترجمہ اور مفہوم کریں گے تو معنی یہ ہوگا کہ دنیا میں بہت سارے مذہب ہیں, یہودیت ہے, عیسائیت ہے, نصرانیت ہے, اور نہ جانے کون کون سے جین مذہب, ہندو مذہب, فلاں مذہب, فلاں مذہب, بہت سے مذہب ہیں. ان مذاہب میں جو سچا اور تیرا پسندیدہ مذہب ہے اس کی رہنمائی کر دے, اس کی ہدایت دے دے, باطل مذاہب سے بچا کر وہ مذہب جس کو تو پسند کرتا ہے, سچا راستہ ہے. یہ مذاہب میں صحیح راستہ ہو گیا. اب اسلام لے آیا تو اسلام اختیار کرنے کے بعد مسلمانوں میں بہت سارے فرقے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے آپ سن چکے ہیں بار بار, ہاں, آپ کی حدیث کو کہ 73 فرقے ہوں گے, 72 جہنم کے راستے پر, ایک نجات والے راستے پر جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. اب ہم بولتے ہیں تو کہ اختلافی بات, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اختلافی بات بیان کی, یہ آپ کی اور ہماری ضرورت کی بات ہے کہ ہم 72 سے نہ ہوں. اور یہاں یہ بھی اشارہ ہے کہ اکثریت جو ہے غلط راستے پہ ہے, تو اکثریت کو اور تعداد کو مت دیکھیے, اصولوں کو اور ضابطوں کو دیکھیے. تو علامہ عبد الرحمٰن بن ناصر کہتے ہیں کہ جب ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم تو دوسرا معنی اس میں یہ شامل ہے کہ پروردگار یہ جو باطل اور بدعتی مذاہب ہیں, ہوائے نفس پر, ہاں, احوا کی خواہشات کی پیروی کرنے والے مذاہب بدعتی جو قرآن و حدیث سے دائیں بائیں مڑ گئے, جہاں افراط و تفریط ہے, غلو یا جفا ہے,
उनसे बचाकर जो उम्मते वसत है, दरमियानी रास्ता है सिराते मुस्तकीम का, सही मनहज पर हमको चला। आज हम देखिए कि कितने मुसलमान हैं, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें प्रोग्राम और न जाने क्या क्या कर रहे हैं, वक्त लगा रहे हैं, पैसा खर्च कर रहे हैं, उनकी अपनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियां मदारिस और न जाने क्या क्या है, लेकिन इफरात और तफरीत का शिकार है। किसी ने कुरान हदीस के सामने अकल की बात मानी, किसी ने जज्बात और विजदान को माना, किसी कोई इमाम को अपना रसूल का मकाम देकर इमाम की बात को मानता है, कोई ख्वाब कश्फ के पीछे पड़ा हुआ है, पीर साहब के सिलसिले पे चल रहा है। इफरात और तफरीत के रास्तों को इख्तियार करके मौका नहीं है कि मैं उनके उसूलों को बताऊं। हाँ, बहरहाल कुरान और हदीस से हटे हुए हैं, और उसी का एक मजार है कि हमारे यहाँ जो महीना चल रहा है इसमें कुछ लोग सलातुल रगाइब को मान रहे हैं, कुछ लोग कोंडा बनाते हैं, कुछ लोग मेराज की रात मनाते हैं, जो सहाबा ने नहीं किया, अल्लाह के रसूल ने नहीं बताया। और जब आप उस चीज़ को दीन बनाते हो जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया, जो सहाबा का अमल नहीं है, तो आप गलत मनहज पर हो, गलत तरीके पे हो, सिराते मुस्तकीम से हटे हुए हो। एहदिनस सिरातल मुस्तकीम आप नमाज में तो पढ़ते हैं लेकिन उस पर गौर नहीं करते। देखिए, जब आप दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें रोजी अता फरमा, हलाल रिस्क अता फरमा, तो हलाल रिस्क की दुआ करने के बाद आप घर में नहीं बैठ जाते, या ये तालीम नहीं दी गई है कि आपने दुआ कर ली बस काफी है। दुआ करने के बाद आप अपनी मेहनत कोशिश जरूर करें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर तुम अल्लाह पर उस तरह भरोसा करो जिस तरह भरोसा करने का हक है, तवक्कुल का हक है, तो तुम्हें ऐसे रोजी देगा जैसे परिंदों को देता है जो भूखे पेट अपने घोंसले से सुबह निकलते हैं और शाम को आसूदा हाल आप शिकम सैर होकर पेट भर के लौटते हैं। तो उनको उसका यह मतलब नहीं है कि आप असबाब को इख्तियार ना करें। परिंदा घोंसले से निकलकर मेहनत करता है, अल्लाह रोजी देता है, तो हमें मेहनत करना है। जब दुआ करेंगे तो असबाब दुआ असबाब भी इख्तियार करेंगे। चुनांचे अल्लाह के रसूल ने दुआ की, सबसे बहादुर थे, आपने जंगी लिबास भी पहने, मेहनत भी की, कोशिश की, मस्जिद नबी में बैठकर अबू जहल के लश्कर को तबाह करने की सिर्फ दुआ नहीं की, मैदान बद्र में पहुंचे, मुकाबला किया, सारे असबाब इख्तियार किए। तो हमें भी करना है, जब हम दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह हमको सिरात मुस्तकीम पर चला, तेरी ही इबादत करना चाहते हैं, सिर्फ तुझसे मदद मांगना चाहते हैं, तेरे हाथ में सब कुछ है, तो ही दे सकता है, कोई और नहीं रखता ताकत के एक पत्ता भी हिला देवे, एक जर्रा भी दे देवे। अल्लाह ने कुरान में कहा कि जिनको अल्लाह के सिवा पूजा जाता है वो खजूर की गुटली के छिलके के भी मालिक नहीं। जब मालिक नहीं है तो दे क्या सकते हैं, छीन क्या सकते हैं, तो तेरी इबादत करते हैं, आप कैसे चले तेरे रास्ते पे, तू कैसे खुश होगा। तो अल्लाह ने दुआ सिखाई, सिराते मुस्तकीम पर चला, उस पर कायम रख। कौन सा सिराते मुस्तकीम? सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। सूरह निसा में बताया इनाम याफ्ता कौन है, नबी, अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालेहीन। सिद्दीकीन में सर फहरिस्त अबू बकर सिद्दीक। अबू बकर सिद्दीक का मसलक क्या था? जो उनका मसलक था वही इख्तियार कर लीजिए, सारी चीज़ों को खुर्च के फेंक दीजिए। उनका मसलक था कि कुरान और हदीस को मानना, और सिद्दीक जब कुरान हदीस से साबित है कि सिद्दीक अकबर अबू बकर हैं, तो जो अबू बकर सिद्दीक को बुरा भला कहता है, उनकी मुखालफत करता है, उनकी उन पर बरात और लानत करता है, रवाफिज और शिया, वो कुरान की आयत का इनकार कर रहे हैं, कुरान नहीं मान रहे। तो सिराते मुस्तकीम अंबिया सिद्दीकीन शहदा और सालेहीन का रास्ता है, ये कुरान और हदीस वाला रास्ता है, बिदतों वाला रास्ता नहीं है। आज कोई सब टीवी चैनल पर आया, बड़ा मकबूल हो गया, उसके फॉलोअर्स इतने हो गए, हमारा नौजवान पीछे चलने लगा, ये ठीक नहीं है। ये देखिए कि कुरान और हदीस के मुताबिक है कि नहीं। जाहिर में अगर कोई फजीलत नजर आ रही है, कोई बहुत अच्छा अमल कर रहा है, उससे भी धोखा नहीं खाइए। अल्लाह के रसूल ने खारजियों के बारे में कहा सहाबा से कि तुम अपनी नमाज को उनकी नमाज से, अपने रोजे को उनके रोजे से, अपनी तिलावत को उनकी तिलावत से कमतर समझोगे। कुरान पढ़ेंगे लेकिन हलक के नीचे नहीं उतरेगा, दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार को छेद कर निकलता है, मिल जाए तो कत्ल करना, मुझे मिलेंगे तो आज की तरह कत्ल करूंगा। मैं अक्सर ये बात आजकल दोहरा रहा हूं कि आज के ज़माने में ऐसी नमाज पढ़ने वाले, ऐसा रोज़ा और तिलावत करने वाले मिल जाए तो हमारे नौजवान उसको लाइक करेंगे, फॉलोअर्स बन जाएंगे। अल्लाह के रसूल का कत्ल कर देना ये अकीदे की बुनियाद पर है, ये भी ध्यान रखिए। बस ये आखिरी बात कह के समेटता हूँ बात कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीदा खराब होने की बुनियाद पे कहा नमाज रोजे का एतबार नहीं करना, मार देना। और एक सहाबी जिनको शराब पीने की वजह से कई मरतबा सजा हुई, किसी ने कह दिया कि अल्लाह की लानत हो, बार बार सजा दी जाती फिर भी शराब पीते हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा कि अपने भाई के खिलाफ शैतान की मदद ना करो, इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलहू, बुखारी की रिवायत है ये, अब्दुल्लाह अल हिमार सहाबी थे। कहा यह अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं, इन पर लानत मत भेजो, शैतान की मदद मत करो अपने भाई के खिलाफ। अगर अकीदा सही है, अल्लाह और रसूल से मोहब्बत है, तो शराब पीने के बावजूद लानत नहीं भेजना है, और अकीदा बिगड़ गया तो नमाज रोजा खूब पढ़ रहे हैं उनको मार देना है खारजी। अहमियत समझें कि हमारे दीन की बुनियाद अकीदा और मनहज है। एहदिनस सिरातल मुस्तकीम,
सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जो इनाम याफ्ता है, गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, मग़ज़ूब अलैहिम जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ और जो गुमराह है वो नहीं, वो यहूद और नसारा पाप माजी में थे, और आज के जमाने में मग़ज़ूब और दाल्लीन के तरीके पे अहले बिदअत हैं, गलत मनहज वाले दीन के मुसलमान हैं, गलत मनहज वाले मुसलमान हैं। ये मैं बहुत ही जिम्मेदारी से कह रहा हूं, अच्छी तरह समझे, वक्त नहीं है, बहुत मुख्तसर कह रहा हूं किसी मौके पर तफसील से, कि जितने भी बिदअती हैं इफरात और तफरीत या तो यहूद के तरीके पे है या नसारा के, मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, वो सिरात मुस्तकीम पर नहीं है, बिदात के मुर्तकिबीन, ख्वाहिशात नफ्स के मुत्तबईन, ये सिरात मुस्तकीम से हटे हुए हैं, तौहीद और सही मनहज से हटे हुए हैं। और अगर मुसलमान हम और आप चाहते हैं, संजीदा हैं कि हम हमारे बच्चे कामयाब हों, दुनिया में इज्जत की जिंदगी पाएं और आखिरत में कामयाबी पाएं, जो असल बुनियाद है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम खुद भी और अपने अहल वयाल को भी सही अकीदा सिखाएं, सही मनहज बताएं, और ये कहें कि ये ऐसी दौलत है कि जान चली जाए, माल लुट जाए, ये दौलत सलामत है तो आप खुशकिस्मत हैं, और ये लुटाकर आपने दुनिया में कुछ भी हासिल किया तो घाटे का सौदा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो हमें सही दीन की समझ अता फरमाए, और उसकी बरकत से आज दुनिया में हम और जो मुसलमान परेशानियों का, मुसीबतों का, दुश्मनों की यलगार का शिकार हैं, रब्बुल आलमीन ऐसे में मुसलमानों पर रहम फरमाते हुए तौबा की तौफीक देवे और अपनी रहमत के साए में समेट लेवे। अल्लाह तबारक तआला हमारी मदद फरमाए, मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, वो फ़लस्तीन हो, हिंदुस्तान हो, दुनिया का कोई भी हिस्सा और हिस्सा हो, रब्बुल आलमीन सारे मुसलमानों पर अपनी रहमत का नुज़ूल फरमाए, तौबा की तौफीक दे, और फिर ऐसे आमाल और ऐसे अकायद को इख्तियार करने की तौफीक दे जिसकी बरकत से दुनिया में भी कामयाबी मिले और आखिरत में भी हर किस्म के अज़ाब से महफूज रहें। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह लि वलकुम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद।